मैकेनिक यूट्यूब चैनल में स्वागत करते हैं। दोस्तों आज हम बताएंगे कि दोस्तों जब भी हम बाइक बनाते हैं या और लोग भी बनाते हैं तो कभी कभी दोस्तों छोटी छोटी लापरवाही हो जाती हैं कि कभी कभी क्या होता है कि ऑयल बोल्ट छोड़ देते हैं या ऑयल डालना भूल जाते हैं या कभी कभी पहिए के बोल्ट ढीले छोड़ देते हैं। तो जब भी दोस्तों हम गाड़ी बनाएं तो उस बात को ज़रूर ध्यान रखें कि उसके यानी इंजन ऑयल बोल्ट टाइट कर दें या ऑयल चेक कर लें और सारी चीज़ चेक कर लें। दोस्तों हम बताते हैं आज कि कैसे यानी हम चेक करते हैं। दोस्तों क्या हुआ कि हमारे साथ कि हमने गाड़ी बनाई गई मेरी दुकान पर और बना के दे दी गई। तो दोस्तों जब बना के दे दिया तो उसमें क्या हुआ कि दूसरे दिन क्या हुआ कि वो गाड़ी वाले लेके जा रहे थे और उनका ऑयल बोल्ट खुल गया और जो भी ऑयल डाला था वो सारा गिर गया। और दोस्तों जब नुकसान हो गया तो दोस्तों उसका भरना हमारा फ़र्ज़ होता है, क्योंकि दोस्तों हमारे यहाँ लापरवाही होती है तो हमारा फ़र्ज़ होता है। तो दोस्तों जब ऐसा हुआ तो हमको दोस्तों उनके साथ फिर हम ऑयल का डब्बा ख़रीद करके उनके साथ गए। उन्होंने बताया कि यहाँ पर ऑयल बोल्ट खुल गया, गिर गया। तो उसके साथ साथ दोस्तों हमको बोल्ट लिया, ऑयल लिया और जा करके उनके साथ अपना टाइम दे करके और ऑयल डाल करके आए। दोस्तों जितना हमने बनवाई नहीं लिया उससे कई गुना ज़्यादा हमको यानी भरना पड़ा, क्योंकि दोस्तों गाड़ी कोई भी बच्चा बनाए लेकिन ऑनर अगर हम हैं, मालिक हम हैं, तो हमसे आप जो भी ग्राहक होता है उसका कहने का हक होता है और हम सही हैं तो हमारा भी फ़र्ज़ होता है कि हम उसका नुकसान भरें। तो दोस्तों जब से ऐसा हुआ और दोस्तों तब से हम क्या करते हैं कि उस लापरवाही को नहीं करते हैं। और दोस्तों ऐसा अक्सर हो जाता है लोगों के यहाँ कि ऑयल बोल्ट ढीला छोड़ देते हैं या ऑयल डालना भूल जाते हैं। तो दोस्तों हमारे साथ ऐसा हुआ कि दुकान पर गाड़ी बनी और ऑयल रखा रह गया और गाड़ी दे दी गई। तो दोस्तों उनका नंबर डायरी में नोट था और हमने जा करके फ़ोन करके उनके घर तक ऑयल डाल करके आए। दोस्तों तो ये लापरवाही ना हो, तो हमें जब गाड़ी बन जाती है तो हम क्या करते हैं दोस्तों, ये अब हम ये प्रूफ बताते हैं क्योंकि मेरे सामने ये बाइक बनी है और इसमें हम ध्यान देते हैं यानी हम क्या क्या करते हैं गाड़ी बनने के बाद। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों, ऑयल बोल्ट ध्यान रखते हैं, ऑयल बोल्ट चेक कर लेते हैं। दोस्तों ऑयल बोल्ट चेक कर लेते हैं, गेयर लीवर ढीला होता है दोस्तों, इसको भी हम गेयर लीवर चेक कर लेते हैं। हाँ दोस्तों, तो उसके साथ साथ जैसे स्टैंड है तो स्टैंड के बोल्ट को भी चेक कर लेते हैं दोस्तों इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, अब जैसे क्या होता है दोस्तों, ये दोस्तों ये है और ये है और ये, हाँ दोस्तों, और ये। ठीक दोस्तों क्या होता है कि जैसे अब हमने कोई भी बाइक बनाई है दोस्तों, तो उसमें क्या होता है कि जब हम बाइक बनाते हैं तो उसको हमें ध्यान में रखना होता है दोस्तों, यानी हमने इसमें दोस्तों ये बोल्ट जो है ये गलत लगा है, इस साइड से लगा, हम इसको बाद में सीधा कर देंगे। ठीक दोस्तों, तो जैसे दोस्तों कोई भी बाइक है उसमें क्या होता है कि अगर हमने काम किए हैं तो उस बात को ज़रूर ध्यान रखें कि हमने इसमें क्या क्या काम किया। ठीक दोस्तों, तो जो भी काम किया वो सबसे आखिरी में, जैसे हमने अगर चैन काम किया दोस्तों, ठीक है, तो हम उसको सबसे आखिरी में, अगर हम ऑनर हैं तो चैन के ज़रूर चेक कर लें कि चैन लॉक उन्होंने सही लगाया या गलत लगाया है। हाँ, और चैन काम किया तो उसके पहिए के भी बोल्ट चेक कर लें, इसके चेक कर लें, इसके चेक कर लें। तो ये सब ज़रूर दोस्तों चेक कर लें कि जिससे दोस्तों अगर कोई शिकायत हो तो हमारे पास तो पहले से दूर कर लें। ठीक है दोस्तों, अक्सर क्या होता है दोस्तों, जैसे ये बोल्ट टाइट कर देते हैं और ये वाला ढीला छोड़ देते हैं सपोर्ट वाला, तो अक्सर दोस्तों इन सब को भी ध्यान देना चाहिए कि ये सब यानी किया गया कि नहीं किया गया। ठीक है दोस्तों, उसके साथ साथ क्या होता है कि जैसे इंजन के भी बोल्ट चेक कर लें दोस्तों और यहाँ के भी चेक कर लें, क्योंकि कभी कभी इंजन के भी जर्किंग आती रहती है और उसमें भी प्रॉब्लम करती है। ठीक दोस्तों, तो उसको भी यानी चेक कर लें। ठीक, ऑयल जैसे दोस्तों ऑयल को ज़रूर ध्यान रखें, ऑयल डाला गया कि नहीं डाला गया। दोस्तों ये तो शीशे वाली है, जो वैसी होती है उन सब में हमने खोल करके भी चेक कर लेते हैं सबसे आखिरी में, क्योंकि दोस्तों अगर हम गाड़ी कहीं बन रही है तो हम हर जगह नहीं पहुंच पाते हैं कि कहाँ पर कौन सी गाड़ी यानी रिपेयर कर रहे हैं। ठीक दोस्तों, तो सब ये, क्योंकि दोस्तों अगर 5 जगह गाड़ी बंद है, 5 जगह हम कैसे देख पाएंगे, तो दोस्तों थोड़ा थोड़ा करके हम सबसे आखिरी में यानी ज़रूर से ज़रूर यानी इन सब चीज़ों को ज़रूर ध्यान रखते हैं। और जैसे इन सब चीज़ों का, अब जैसे हमने क्लच का काम किया या मैग्नेट का काम किया तो उसमें ध्यान करते हैं कि हमने इसमें कोई काम छूटा तो नहीं, भूला तो नहीं। हाँ, और पूछ भी लेते हैं, अगर कोई दूसरा बच्चा है तो कोई पूछ भी लेते हैं कि कोई गलती तो नहीं कहीं, यानी कोई ढीला तो नहीं है। तो दोस्तों ये सब चीज़ें ज़रूर चेक करते हैं। ठीक दोस्तों, चाहेंगे दोस्तों कि जब भी आप लोग भी सर्विस करते हैं या आपकी बाइक बनती है तो उसको ज़रूर सबसे आखिरी में इंजन के बोल्ट, पहिए के बोल्ट और ऑयल बोल्ट और ऑयल डाला कि नहीं डाला, ये सब चीज़ ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि दोस्तों ये बहुत सारे लोगों की
शिकायत हो जाती है और बहुत सारे लोगों से भूल चूक हो जाती है। तो दोस्तों अगर हम ध्यान देंगे तो ये शिकायत हमारे पास क्यों होगी। ठीक दोस्तों, तो हम चाहेंगे दोस्तों कि इस तरीके से आप सभी लोग भी करें और सतर्क रहें। ठीक, चाहेंगे दोस्तों हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, जिससे जो भी यानी टेक्निकल वीडियो डालें आप तक पहले पहुँचे। नमस्कार दोस्तों।